तो दोस्तों वापस आ गया हूँ मैं आप सभी के लिए एक ब्लॉकबस्टर ऑफर लेके। तो दोस्तों अगर आप लोगों को चाहिए हाइड्रीला प्लांट अपने एक्वेरियम के लिए या फिर अगर आप लोगों को चाहिए कुछ और जैसे कि कैल्शियम ब्लॉक्स अपने पंछियों के लिए, या फिर एक सेकंड रुक जाइए, या फिर अगर आप लोगों को चाहिए अपने मछलियों के लिए खाना जैसे कि ऐसे, तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं मुझे। मैं आप सभी को ये सारी चीज़ें बहुत ही कम दाम में और अच्छी क्वालिटी में दूंगा। देख सकते हैं एक एग्जांपल कि खाने की क्वालिटी कितनी अच्छी है इस वीडियो में, और यही वाली क्वालिटी आप सभी को मिलने भी वाली है दोस्तों। तो दोस्तों कांटेक्ट कीजिए मुझे और ले लीजिए ये सारी चीज़ें बहुत कम दाम में दोस्तों। धन्यवाद।